والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وآله وصحبه الذين ساروا في نصرة قل إن كنتم
जान्त है आका, अगर जान्त है आका तो सितारे है सहाबा, वल्ला हमें जान से प्यारे हैं साबा। हक सुन्दी हंदुर सना अल्लाह जल्ला शान होदी जात वास्ते है, जेड़ा पूरी कायनात दा खालिक मालिक राजिक दाता है, बेशुमार लातादा दुरूद सलाम आकाए कायनात सैयदुल अव्वलीना वल आखिरीन इमाम कायनात इमामुल मुरसलीन इमामुल मुजाहिदीन सैयदना जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी जाते अक्दस व अतहर आला और वाला वास्ते। हजरत ज़ीबकार अल्लाह रब्बुल इज्जत दा निहायत फजल व करम है, उनकी तौफीक खास नाल अज इस मुकाम ते जमा हुए हां। दुआ करो अल्लाह ताला सारे सारे दा मिल बैठना अपनी बारगाह अंदर कबूल मंजूर फरमाए। हजरत जेड़ा मुकाम लीशान मैं इस वक्त खुतबा जुमातुल मुबारक के अंदर तलावत कीता है, अल्लाह के दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत मैनू सही और हक बयान करने की तौफीक अता फरमाए और मेरे समय अनुसार सुन सुना तो बाद अमल की तौफीक अता फरमाए। हजरात गल ते अमल न बनती, अगर अमल खलूस नीयत नाल बंदा करे चाहे वो अमल मामूली सा होए या कोई बड़ा अमल होए, अगर बंदा खलूस नीयत नाल अदा करेगा तो इंशा अल्लाह वो अमल अल्लाह की बारगाह अंदर कबूल भी होएगा ते कल कयामत वाले दिन जन्नत विच जान वास्ते इंशाल्लाह वो साडे काम भी आ जाएगा इंशाल्लाह। असल बात अमल दी है तो हजरात जी को कहा है ईमान वाले दा मुसलमाना दा कलमे वालियां दा ए अकीदा और ईमान होना चाहिए कि अल्लाह दे रसूल नाल मोहब्बत प्यार अकीदत इतनी ज्यादा होए इतनी ज्यादा होए कि दुनिया दे तमाम मोहब्बत नालों वन नंबर ते अगर कोई मोहब्बत होए वो अल्लाह दे रसूल नाल होनी चाहिए। और जिन्होंने अल्लाह दे रसूल नाल मोहब्बत वन नंबर दी कीती है बाकी सारिया मोहब्बतां कुर्बान कीतियां ने ते फिर अल्लाह ताला ने उन्हां बंदियां नूं अजमता अता फरमाई, उन्हां नूं शाना मिलियां ने जिन्हां ने अपनी जान माल तन मन धन सब कुछ अल्लाह के उनके रसूल तो कुर्बान कर दिता है। अल्लाह ने फरमाया अगर मेरे बंदे हो
ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਇਹਦਾ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹੋ ਕਿ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਨਾਲ ਵੀ ਵੱਧ ਕੇ ਨਬੀ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ, ਤੇ ਫਿਰ ਕਾਇਨਾਤ ਤੇ ਰੱਬ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵੀ ਵੇਖ ਲਓ। ਚੱਲੋਗੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਚੱਲਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਚ ਸੁਣਾ ਛੱਡਾਂਗਾ। ਇਹਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦੇਹਾਂ ਤੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਬੂਲ ਹੋ ਜਾਏ। ਗੁੱਸਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਨਾਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਸਾਡੀਆਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਤੇ ਚਾਰ ਦਿਨ ਦੀਆਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਨੇ, ਐਸੀ ਮਿੰਟ ਤੇ ਮਿੰਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੀ ਮੁਹੱਬਤ ਫੇਰ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਅੱਜ ਮੁਹੱਬਤ ਔਰ ਏ ਤੇ ਕੱਲ ਮੁਹੱਬਤ ਔਰ ਏ, ਅੱਜ ਦਾਵੇ ਨੇ ਤੇ ਕੱਲ ਕੰਡ ਕਰਕੇ ਤੁਰ ਜਾਣੇ ਆ। ਅੱਜ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨਾਲ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਏ, ਮੈਂ ਮੁਹਿੱਬੇ ਰਸੂਲ ਆ। ਅੱਜ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨਾਲ ਬੜੀਆਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਆਸ਼ਿਕ ਰਸੂਲ ਆ। ਅੱਜ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨਾਲ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਏ, ਹੁਰਮਤ ਰਸੂਲ ਤੋਂ ਮੈਂ ਜਾਨ ਵੀ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਛੱਡਾਂਗਾ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਦਾਅਵੇ ਠੀਕ ਨੇ। ਉਹ ਯਾਰੋ ਪਤਾ ਤੇ ਉਦੋਂ ਚੱਲਦਾ ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਗੱਲ ਮੰਨਣ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਏ, ਪਤਾ ਤੇ ਉਦੋਂ ਚੱਲਦਾ ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਹਦੀਸ ਆ ਜਾਏ, ਪਤਾ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਚੱਲਦਾ ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਆ ਜਾਏ। ਇੱਧਰ ਤੇਰੀ ਬੀਵੀ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ, ਇੱਧਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ, ਇੱਧਰ ਤੇਰੇ ਬੇਟੇ ਦਾ ਪਿਆਰ ਏ, ਇੱਧਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਪਿਆਰ ਏ, ਇੱਧਰ ਤੇਰੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦਾ ਪਿਆਰ ਏ, ਇੱਧਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਏ, ਇੱਧਰ ਤੇਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਏ, ਇੱਧਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਪਿਆਰ ਏ। ਪਤਾ ਤੇ ਉਦੋਂ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਕਿ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਬੰਦਾ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨੂੰ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾ ਲੈ। ਉਹ ਤੇਰਾ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾਏਗਾ, ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਕੱਲ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਦਿਨ ਵੀ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਜ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨਾ ਇਸ ਖੁਬੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਤਕਾਜ਼ੇ ਬਿਆਨ ਕਰਨੇ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਿਹੜੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਅੱਜ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚੰਦ ਵਾਕਿਆ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਾਂਗਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਤੇ ਜ਼ਿਮਕਾ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ, ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਹੈ ਮੈਂ ਜੋ ਕੁਛ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਅੱਲਾਹ ਅਮਲ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਮੇਰੇ ਆਤੂ ਸਾਦੇ ਪੀਰ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਜਨਾਬੀ ਮੁਹੰਮਦ ਆਕਾ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਦੂਰ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਜਨਾਬੀ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਸੀਨਾ ਪਾਕ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਬਿਆਨ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਫਰਮਾਇਆ ਕੁਲ ਇਨ ਕੁੰਤੁਮ ਤੁਹਿਬੂਨ ਅੱਲਾਹ ਫਤਬੀਉਨੀ ਯੁਹਿਬੁਕੁਮ ਅੱਲਾਹ। ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਰੱਬ ਬਿਆਨ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਕੁਝ ਉਸੂਲ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਕਾਇਦਾ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ। ਉਹ ਕਾਇਦਾ ਕਿਆ ਹੈ, ਉਹ ਉਸੂਲ ਕਿਆ ਹੈ, ਉਹ ਤਰੀਕੇਕਾਰ ਕਿਆ ਹੈ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਪੜ ਜਾਏ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਪਿਆਰ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਕਰ ਲੱਗ ਜਾਵਾਂ ਔਰ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਰੱਬ ਮੇਰਾ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਕਰ ਲੱਗ ਜਾਏ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਇੱਕ ਉਸੂਲ ਬਿਆਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਐ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਪੈਗੰਬਰ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ
محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اے میرے سونے محبوب جی اپنی زبان مبارک اندر اے اعلان کر دیو اپنے صحابہ دے سامنے اپنے منن والیاں دے سامنے کلمے والیاں دے سامنے مومنا مسلماناں دے سامنے ہاں کائنات دے رب کی عادت جاری کرنا تے کی اعلان کرنا ہے اللہ فرماتے نے اے میرے محبوب عمر اگر کوئی بندہ چاہتا ہے کائنات دا رب میرے نال پیار کرن لگ جائے میں اللہ نال محبت کرن لگ جاواں اوتے واسطے ایک قاعدہ ایک کلیہ بیان ہے او بندہ اللہ دے رسول نال پیار کرن لگ جائے تیرا بندہ اللہ دے رسول نال پیار کرن لگ جائے گا ایسے بندے نال اللہ بھی پیار کرن لگ جائے گا اللہ اکبر اللہ توجہ کرنا قرآن پاک نے ایک اصول بیان کر دیتا ہے اگر کوئی بندہ چاہتا ہے میں اللہ نہ پیار کر لگ جاؤں اور اللہ میں نہ پیار کر لگ جائے اس بندے نو چاہیے اللہ کے رسول نہ پیار کر لگ جائے اللہ کے حبیب نال نبی پاک نہ محبت والے ہر شے تو بڑھ کے محبت ہر شے تو بڑھ کے پیار اللہ اکبر اللہ بچیاں دا پیار نہیں بیوی دا پیار نہیں ماں باپ دا پیار پیچھے کرتے ہیں رشتے داراں دا پیار نو ٹکراتے ہیں اللہ دے رسول دیاں محبتاں اپنے سینے نال لا لینیاں نے ایک دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نال پہ جانتے نے جانتیاں جانتیاں نبی پاک نے ایک سوال کا دیتا دسنا میرے عمر یار دسنا میرے صحابی عمر تمہیں نہ کنا کو پیار کرنا ہے حضرت عمر فرماتے نے اللہ کے رسول جی ہر شے نال وعدے کے پیار کرنا ہر شے نال وعدے کے تواڈے نال محبت کرنا لیکن اللہ دے رسول جی اپنی جان نال وعدے کے پیار نہیں کرتا اپنی جان نال وعدے کے محبت نہیں کرتا آپ فرماتے ہو عمر یار اے تیرا ایمان پکا نہیں ہویا اے تیرے ایمان اندر کمزوریاں نے حضرت عمر فرماتے میں بابا گواہ ہو جاؤ آج تو بعد عمر تواڈے نال اپنی جان تو بد کے بھی پیار کرتا ہے پتہ یہ چلیا کہ نبی پاک نال پیار ہر شے نال بد کے کرنا ہے ہر شے نال بد کے کرنا ہے اپنی جان بھی آ جائے تے جان بھی لٹا دینی ہے لیکن نبی پاک دی ذات تے حرف آنا چاہیے نہیں آنا چاہیے اے ایمان والے دا عقیدہ ہے حضرات تے سی وقت توجہ کرنا میرا تو سن پیرو مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی پاک دے سینہ تے پاک تے نازل ہون والا اللہ دا قرآن بیان کر دے فرمایا محمد الرسول اللہ ہے اللہ دا قرآن ہے محمد الرسول اللہ محمد اللہ دے رسول نے اللہ دے نبی نے والذین معہ اشد دا علی الکفار قرآن بیان کر دے جے نبی پاک نال پیار کر دے رہے آپ تے ایمان لے کر کے آ گئے نبی پاک دے صحابہ تیرے ایمان لے کر کے آئے انہاں دیاں صفتاں کیا نے انہاں دا مقام کیا ہے اللہ فرماتے ہیں اشداء علی الکفار رحماء بینہم اونا دی پہلی صفت ہے کہ کافراں نال سخت نے روحا ماؤ بہیناؤں آپس وچ نرم نے
ये नबी पाक दे सहाबा दा बयान हो रहा है कि नबी पाक दे सहाबा दी पहली सिफत यह है कि काफरां नाल बड़े सख्त और आपस में मुसलमानों के नाल बड़े नरम। अल्लाह अकबर अल्लाह तवज्जो करना दरा गौर करना दरा हजरा तेजी मकार नबी पाक दे सहाबा इतनी अजमत वाले इतनी शाना वाले आप आई सलातो सलाम नाल इतना प्यार करते ने इतनिया मोहब्बत करते ने अल्लाह अकबर अल्लाह मां दा प्यार भी कुर्बान कर देते ने पाप दा प्यार भी कुर्बान कर दें। अल्लाह अकबर एक दिन नबी पाक दा एक सहाबी नबी पाक को चलदियां चलदियां आ गया आके कहते अल्लाह दे रसूल जी एक गल ने मैनू बड़ा परेशान कर दिता है एक गल मैनू याद आती है ते मैं बड़ा परेशान हो जाना वा आप फरमाते मेरे सहाबी दसना केड़ी गल तेनू परेशान पे करती है फरमाते ने अल्लाह दे रसूल जी मैं अपने घर विच बैठा होना मैनू कोई परेशानी लायक होंदी है जो मेरा दिल नहीं लगता मैं परेशान हो जाना मैं अपने घरों चल पैना वा ते तुहाडी खिदमत अंदर आ जाना वा आके तुहाडी ज़ियारत कर लैना वा जो तुहाडी ज़ियारत हो जांदी है मेरिया सारिया परेशानियां ही मुक जांदियां ने मेरी हर तकलीफ दूर हो जाती है हर काम मेरा दूर हो जाता है लेकिन महबूब जी एक गल मैनू बड़ा परेशान पे करती है अल्लाह दे रसूल जी एक वक्त आना है मैं भी दुनिया छड़ के चले जाना है एक वक्त आना है तुहानू भी मौत दा पैगाम आ जाना है तुसी भी दुनिया छड़ के खाल के कायनात को चले जाना है महबूब जी कल कयामत वाला बड़ा उच्चा मुकाम होगा बड़ी उच्ची शान होगी अल्लाह के रसूल जी कल कयामत वाले दिन जन्नत में अगर मेनू मुलाकात करनी पई तो थोड़े मुलाकात करांगा तुहाडा बड़ा उच्चा मुकाम होएगा। आइए साबी गल कर रहे हैं अल्लाह दा कुरान नाज़िल हो जांदा है कायनात दा रब कहंदा मेरे महबूब जी अपने सहाबा दे सामने अर्दा कर दियो हर बाकी ऐलान करना है फरमाया जिहड़ा बंदा तुहाडे नाल प्यार करेगा कल कयामत वाले दिन उस बंदे नूं तुहाडे तुहाडे नाल जन्नत विच गवाही बना छड्डांगा तुहाडा गवाही नूं अता कर छड्डांगा मुलाकातां करता रहेगा तुहाडियां ज़ियारतां करता रहेगा नबी पाक दे सहाबा ने नबी पाक दे सहाबा इतनियां मुहब्बतां करने वाले इतनी प्यार करने वाले तां ते कायनात दे रब ने कहा है अगर कोई बंदा मेरे ते ईमान रखना चाहता है या मेरे नबी ते कोई ईमान लेना चाहता है वो शर्म दा ईमान लै करके आवे मक्का दे अंदर जिंदगी गुजारदा पिया है नबी पाक मक्का छड़ के मदीने दे अंदर आ गए ना मक्के विच मौजूद है बाप चौधरी है बाप सरदार है ते बाप कहना पुत्र तू कलमा पढ़ लिया नबी पाक दा ते मुसलमान हो गया है नबी पाक नू छड़ दे नहीं ते तेनू ऐ सारियां कोठियां बंगले ऐ मेरा बैंक बैलेंस सारा कुछ छड़ना पै जाएगा ते बेटा कहंदा बाबा गल सुन ले मैं नबी पाक दा सहाबी बन गया
कलमा पढ़ लिया नबी पाक दा, नबी पाक नाल मेरा प्यार पै गया, ये सारा कुछ मैं छड़ सकना वा, लेकिन नबी पाक नूं छड़ सकदा नहीं, छड़ सकदा। बाप तड़ियां लगा रहे हैं, बाप बड़े बड़े आर्डर जारी कर रहे हैं। बाप कहता पुत्र गल सुन ले, अगर तू नबी पाक दा कलमा ना छड़िया, ऐ जिस घर विच रहिंदा पिया मैं घर विचो तेनू कढ देंगा। बेटा कहना बाबा कोई गल नहीं, मैं घर भी छड़न ते तैयार हाँ, लेकिन नबी पाक नू छड़न वास्ते तैयार नहीं। बाप कहना बेटा गल सुन ले, आओ जरा मेरा बैंक बैलेंस ना, हूं तो भी तेनू वारस नहीं बनावगा। अल्लाह ना बेटा कहना बाबा मैं वो भी बैंक बैलेंस कर सारा कुछ छड़न वास्ते तैयार हां। बाप कहंदा बेटा गल सुन लैना, ऐ जिहड़े तू कपड़े पाए हुए ने गल दे अंदर, ये कपड़े मेरी कमाई दे कपड़े ने, ये मेरे पैसियां दे कपड़े पा करके जिंदगी गुजारी है। अल्लाह रब तू नबी पाक नूं ना छड्डिया, मैं तेरे कपड़े भी उतार लवांगा। नबी पाक दा सहाबी कहंदा बाबा गल सुन ले, कोई गल नहीं मैं कपड़े भी तेनूं दे जावांगा। बाप ने जी कीता, बाप ने कपड़े भी उतार ले, ते नबी पाक दा सहाबी बेचारा बर्फ ना हो जांदा करके टाट पकड़ करके अपने सतर डांग करके मदीने दा रुख कर लैंदा। अल्लाहु अल्लाह रास्ते दे अंदर पहाड़ी रास्ते ने जंगलात अंदर जिंदगी गुजारदा पिया, चलदिया चलदिया ओदी वक्त दा ते आप ते नबी पाक दा सहाबी मदीने तशरीफ लै करके आ जांदा। नबी पाक इंज करके तशरीफ फरमा हालत बड़ी अजीब बन गई, मामलात बड़े अजीब ने, नजर इंज पियांदा जिवे कपड़े भी सर तन ते कोई नहीं। आका फरमांदे ने मेरे सहाबी खैर की होया, की बनिया ते किवें आया, की बन गया तेरे नाल, तेरे कोल ते कपड़े भी मौजूद कोई नहीं। साबी रो के कहंदा महबूबा मेरे बाप ने मेरे को सब कुछ ले लिया है, महबूबा मेरे कपड़े भी उतार लेने, लेकिन महबूबा मैं तुहाडा साथ नहीं छड्डिया। आप फरमांदे ने ऐ मेरे साहबी परेशान होने की गल कोई नहीं, कोई कुछ भी नहीं छड़ के आया, तेरे को नबी पाक दी मोहब्बत मौजूद है, गोया के तेरे को सब कुछ मौजूद है। और जिन्हें को नबी पाक की मोहब्बत हुए उन्हें को दुनिया की हर शय मौजूद है। और मैं कहना वा दुनिया की भी हर शय मौजूद है, ते कल कयामत का दिन जब उस जन्नत लभना है वो भी हर शय मौजूद है इंशाअल्लाह। पर शर्त यह है कि तेरा प्यार नबी पाक नाल पै जाए, मुहब्बत पै जान और सच्चे दिल नाल तेरा प्यार हो जाए नबी पाक नाल। अपने दिल नूं ठीक करके करना है। अल्लाह अकबर अल्लाह, ये मुनाफिकां वाला प्यार नहीं। इत्थे मस्जिद ते आ गया ते बड़ी मुहब्बत दिंदा रे, बाहर गया ते नबी पाक दियां नाफरमानियां ते गुस्ताखियां शुरू हो गईयां। नहीं नहीं यारो, नहीं नहीं मेरे भाई, इंज दा मामला नहीं करना, इंज दा प्यार नहीं करना। प्यार करना है ते नबी पाक दे सहाबा जैसा करना है, प्यार करना है ते नबी पाक दे जान साथ जैसा करना है।
छोटी जी उम्र नबी ਕਾਫਲਾ ਮੱਕਾ ਤੋਂ ਮੁਕਰਮਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਿਆ। ਉਹਨੇ
मेरे महबूब को चले जाते हैं। हजरत सहम दवा कहता है महबूब जी साडा बेटा है तुम्हारी गुलामी अंदर, मेहरबानी करो साडे बेटे नु आजाद कर दे। मां का बड़ा बुरा हाल हो चुका है, मां ना खाना खाती है ना आराम पे करती है। मेरे नबी पाक जी साडे बेटे नु आजाद कर दे, दौलत जिन्या मंगोगे मैं दौलत दे छड़ांगा। आप फरमा दे नहीं नहीं नहीं, मैं दौलत का पुजारी नहीं, मैं दौलत का पुरखा नहीं, मैं जहर नु बुला देना जानता जे ते ले जाओ, अगर नहीं जाएगा ते मैं जहर नु धक्के नाल नहीं भेजांगा। आपने हजरत जहर नु बुलाया, अपने बाप नेख्या महबूब जी मेरे सोने बाबा जी है मेरे आपू जाने अल्लाह हजरत जैन का बल कहता पुत्र तैयारी करना मैं तेन लैन वास्ते आया वा, जल्दी तैयारी कर तेरी मां तेरा इंतजार पी करती है। हजरत जैन ने अपने बाप वाल वेखिया नबी पाक दे सोने ते मिठे मुखड़े वाल वेखिया। हजरत जैन नबी पाप दे दामन नू पकड़ लैंदे ने ते अपने बाप नू कहंदे ने ओए कमहां दे अंदर रहण वाले आ ए गल सुनण वाली जे ते नबी पाक दे साहबी दी मुहब्बत ते चक करन वाली है। अपनी मुहब्बत भी चक कर, नबी पाक दे साहबी दी मुहब्बत भी चक कर। अल्लाह अकबर छोटी जी उनारे नाम नबी बाप दे दामन पग लैंदा है ते नाल अपने बाबा नू कहंदा बाबा गल सुन लै गल सुन लै, मेरी मां नू मेरा सलाम कह दिया जे मैं आंदा भी रवांगा ते मिलदा भी रवांगा। लेकिन जिथों तक ताल्लुक है नबी बाप नू छड के टुर जाना ए ते इक मां है सौ मावां भी होण, मैं नबी बाप दी मुहब्बत तो कुर्बान कर छडांगा। इतना प्यार नबी पाक दे साहबा नू हजरत दी वकार, मां भी कुर्बान कर रहे ने अपना वतन भी कुर्बान कर रहे ने। यारो जिस इलाके दे अंदर बंदा रहिंदा होए, जिस महल्ले दे अंदर बंदा रहिंदा होए, जिस गांव दे अंदर बंदा रहिंदा होए, उस गलियों नाल भी बंदे नू प्यार हो जांदा है, उस इलाके नाल भी बंदे नाल मुहब्बत हो जांदियां ने। नहीं दिल करदा इलाका छड्डन दे, नहीं दिल करदा अपने यार बेली छड्डन दे। अल्लाह अकबर इत्थे यारां दी गल नहीं है, इत्थे ते मां सगी मां दी गल ना। अल्लाह अकबर मेरे महबूब ना इहदे करके जदों मक्का छड्डन लगे काफरां ने तंग कीता परेशान कीता, आप नबी पाक मक्का नू छड्डन लगे ने। आप अग्गे नू मुखातिब करके कहंदे ने मक्का तेनू छड्डन नू दिल नहीं करदा, लेकिन मक्के वाले ने बड़ा परेशान कर दिता है, छड्डन ते दिल ते नहीं करदा। अल्लाह अल्लाह हजरत जैन ने अपने यार भी कुर्बान कर दिते ने, नबी बाप की मुहब्बत तो अपनी मां की मुहब्बत भी कुर्बान कर दीती है, नबी बाप की मुहब्बत तो अपने गलियां ते अपने रिश्तेदारां की मुहब्बत कुर्बान कर दीती है। नबी पाक की मुहब्बत तो हजरत दी वकार, कितने प्यारे साहबा ने, कितने सोने साहबा ने, कितने अजमत वाले मेरे नबी पाक दे यार ने। तां मैं आख्या करना असहाब नबी दे प्यारे ने, असहाब नबी दे प्यारे ने। बहुत सुभान अल्लाह, फिर बोलो सुभान अल्लाह। सुबह जो ही ना अज मेरी तो तबीयत खराब थी, मैं दुआ की थी अल्लाह
तबीयत ठीक कर दे, मरकजी मस्जिद में जुमा पढ़ाना है और भाइयों की मोहब्बत प्यार भी ज्यादा है। अल्लाह ताला ने रहमत की है, अल्हम्दुलिल्लाह कुछ ना कुछ तबीयत बेहतर हो गई है। अल्लाह हू अकबर अल्लाह, अज नबी पाक के तराने गा रहे हैं, नबी पाक के सहाबा दी मोहब्बत के तराने गा रहे हैं। इंशाल्लाह नबी पाक की मोहब्बत की वजह करके तेरी तबीयत थोड़ी बहुत खराब है, इंशाल्लाह वो भी ठीक हो जाएगी इंशाल्लाह। अल्लाह लाला सहाब नबी दे प्यारे ने, असहाब नबी दे प्यारे ने, ओ जिन्ना तन मन दीन तो बारे ने, असहाब नबी दे प्यारे ने, असहाब नबी दे प्यारे ने, ओ जिन्ना तन मन, ओ जिन्ना तन मन, ओ जिन्ना तन मन दीन तो बारे ने, असहाब नबी दे प्यारे ने, ओ की शान दसामी ऐशादा। तो सुभानअल्लाह मां की गल आ गई है, मां का प्यार आ गया है, ओ की शान दसाई अम्मी ऐशादा, ओ जिंदी शान अंदर कुरान आया, ओ की शान दसाई अम्मी ऐशादा, ओ जिंदी शान अंदर कुरान आया, ओ जिंदे तारे अकदस ते चल चल के जबरील भी करन सलाम आया, ओ बेटी पाक सदीक दिए उंदे शोहर नबी सुहारे ने, असहाब नबी दे प्यारे ने, असहाब नबी दे प्यारे ने, अल्लाह अकबर, ओ की शान दसा, ओ सुनो शान बिलाल सुहारे दा, नबी बांदा साहबी प्यारा, ओ सुनो शान बिलाल सुहारे दा, ओ जिन्ने साथ ना छड़िया प्यारे दा, ओ जिन्ने साथ ना छड़िया प्यारे दा, उते पत्थर थले अंगारे ने, असहाब नबी दे प्यारे ने। अगर आप दिमकार वक्त पीण वाल जाता पे है, हाँ मैं दो चार गल्ला कहना कर जावा। अगर आप दिमकार नबी पाक के सहाबी का तज़किरा, किड़े किड़े सहाबी का तज़किरा कराना, अल्लाह महला मेरी अखां के सामने नबी पाक के कई सहाबा मौजूद ने और कई सहाबी आप भी मौजूद ने, जिन्होंने अपनी जान अल्लाह के राह को कुर्बान कर दी है, जिन्होंने अपने टुकड़े करवा दिते नबी सूरी ते चढ़ लगे ना, सूरी ते लटकान लगे, कहते ने काफर और खुदाब गल सुन ले, वो आखरी ख्वाहिश है ते तमन्ना है ते कर ले, अल्लाह अकबर अल्लाह। हजरत गबाब फरमाते ने अल्लाह अल्लाह, कहते ने यारो उस मक्के वाले काफर बेईमानो, मैनू दो रकत नमाज अदा कर लेंदे हो, दो रकत नमाज पढ़ लेंदे हो ना, अज करके नमाज शुरू कर लईए, ते जल्दियां जल्दियां ना नमाज पढ़ लईए, जल्दियां जल्दियां ना नफल अदा कीते, काफर वेखिया ऐसी ते सुनिया सी ना, मुसलमान ते बड़े आराम आराम ना नमाज पढ़ते, मुसलमान बड़े सुकून नमाज पढ़ रही है, इन्हें ते बड़ी जल्दियां ना सलाम फेर दिता है, पुछन वाले ने पुछिया वो दसना खैर है क्यों जल्दी ना सलाम वो फेर दिता है ना, वो जवाब दे रहे वो मक्के वाले गल सुन लाओ, ऐसी ते आराम ना नमाज पढ़ रहा, आज मैं जल्दी ता पढ़ी है कि तुहाडे दिल विच तमन्ना पैदा ना हो जाए, तुहाडे दिल अंदर ख्याल पैदा ना हो जाए कि हजरत खबा बने मौत
डर की वजह करके नमाज लंबी कर दी है। ऐसी मौत तो डरते नहीं, सानू मौत तो डर नहीं आता। सानू बताए नबी पाक की मोहब्बत की वजह करके जान जाती पई है। इधर मौत आएगी उधर रब की जन्नत दा दाखला मिल जाएगा। ऐसी को आम मौत दे मर रहे हैं, ऐसी कोई किसे दे पिछे लग के मर रहे हैं, ऐसी को गड्डियां थले सिर दे रहे हैं। नहीं नहीं, ऐसी तो उनके पिछे लग गया जे सारे नबियां दा सरदार पैगंबर है। ऐसी तो उन्होंने पिछे लग के अपनी जान दे रहे हैं। सानू मौत तो डर कोई नहीं, क्योंकि सानू मौत आनी है। इधरों मौत का पैगाम आना है, इधरों जन्नत का पैगाम आ जाना है। अल्लाह अकबर, इंशाल्लाह तेरे मुहब्बत करेंगे। अगर आज भी तू इंज की मुहब्बत करेगा ना, इंशाल्लाह इंशाल्लाह इधरों मौत का पैगाम आएगा, उधरों जन्नत का पैगाम आएगा इंशाल्लाह। अल्लाह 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 तवज्जो करना, मेरा गौर करना। नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम, हजरत बिलाल की गल आई, मैं जिक्र कर दिया। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु मक्के के अंदर मौजूद ने, उमैया की गुलामी के अंदर हजरत बिलाल ने अल्लाह लौमैया काफिर ते कहता बिलाल गुलाम मेरा है ते कल में किसे और ते पढ़ना है। गुलाम मेरा है ते कल में किसे और ते पढ़ना है। जिमें इतने कोई चौधरी का गुलाम, मालिक चौधरी का कोई बंदा हो, काम करता होते, कारोबार संभाल है, तो चौधरी के खिलाफ हो तो तरीफा उनके वैर दियां करे, तो चौधरी को बर्दाश्त नहीं होता। उमैया कहता है गुलाम मेरा है ते तरीफा किसे और दियां करने है, कलमे किसे और दे पढ़ने है, ए मेनू बर्दाश्त नहीं। बिलाल गल सुन ले, उनका कलमा छड़ दे, उनके नबी पाक दा साथ छड़ दे, नहीं ते तेनू मैं बड़िया सजावां देंगा। फिर उन्हें सजावां दित्तियां, फिर उन्हें सजावां दित्तियां, बड़ी दर्दनाक सजा दी है, कोलियां ते लटा दिता गर्म रेत ते। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला नूं लटा दिता, उत्ते पत्थर बदनी पत्थर रखिया है, थले बिलाल है और उस तो थले गर्म रेत नाल। अल्लाहु अकबर। ते हजरत बिलाल गर्म रेत ते पैरे ते कहंदे की ने, अल्लाह एक है, अल्लाह एक है, मुश्किल कुशा एक है, अल्लाह नबी पाक दे कलमे पढ़ी जा रहे। बाजारां दे अंदर हजरत बिलाल नूं गले दे अंदर रस्सी पा करके मक्के दे बाजारां दे अंदर घसीटिया जांदा है, ते बिलाल की कहंदे अल्लाह एक है, अल्लाह एक है, मैं कलमा पढ़ लिया। हजरत सदीक अकबर नाल गुजर होया, हजरत सदीक अकबर फरमांदे बिलाल आस्तवान कलमा पढ़ लिया कर, दिल अंदर कलमा पढ़ लिया कर, उच्ची आवाज न पढ़िया कर, ताकि उमैया नूं पता ही ना चले तू कलमा पढ़दा पिया है, तेनू बड़िया सलावां दिंदा है। हजरत बिलाल फरमांदे नहीं जी सदीक अकबर तवज्जो करना। इतनिया मारा खादिया बिलाल ने, इतनिया मारा खादिया, वो भी वक्त आ गया नबी पाक ने मक्के नूं फतह कर लिया। अल्लाह ने मक्का फतह कर छत चढ़ जा,
अल्लाह अकबर दिया सदावा बुलंद कर दे अजान पढ़ना ओ मैं ते आख्या करना जो बिलाल काबतुल्लाह की छत ते चढ़े होणगे ते बिलाल नूं चौक भी याद आंदे होणगे बिलाल नूं गलियां भी नजर आंदियां होणगियां बिलाल नूं ओ पत्थर भी याद आंदे होणगे तेरे पत्थरां नाल मारिया जांदा बिलाल नूं चौक भी याद आते होंगे जिस चौक के अंदर बिलाल गले के अंदर रस्सी पा करके घसीटिया जाता सी ना यारो एक गलों समझ के लै जाओ तेरा बंदा दीन दी खातर इस्लाम दी खातर इमाम दी खातर नबी पाक दी खातर कलमे दी खातर अल्लाह की तौहीद दी खातर अगर कोई तकलीफा बर्दाश्त करेगा इंशाल्लाह अल्लाह तकलीफ का सिला लाजमी अदा करेगा अल्लाह फल जरूर अदा करेगा आप देखो ना बिलाल जिस बिलाल मारा मारिया जांदियां अल्लाह जिस सिला तेरे काबा तुल्ला की छत के चढ़ के अजान पढ़ता पिया है अल्लाह अकबर और रब ने की सिला अदा फरमाया महबूब कहे ना मेरा इतना आप जन्नत के शहर पर कर दे जन्म दी सैर करद्या करद्या इंज आवाज आती है किवें को बंदा अगे अगे चलता पिया है चलन की आवाज आई आ फरमाने जबीर कौन है हजरत जबीर फरमाने महबूबा तुहाडा साहबी बिलाल काले जे रंग दा बिलाल है गुलामी अंदर जिंदगी गुलामे वाला बिलाल तुहाडा साहबी है चलता जमीन तेवे चलन दी आवाज रब जन्नत च सुना रहा है ये क्यों मुकाम मिले ने दीन तो अपनी जान भी दिती है दीन तो सब कुछ कुर्बान किया है मां जांदी है ते चली जाए बाप जांदा ते चला जाए अजे साडा रवाज की टाइम होते हो गया ना मैं दो चार मिनट बाद खत्म करना चाहना भाषे की गल करना चाहना साडा रवाज की है ना अल्लाह अल्लाह नबी पाक कहंदे ने घर अंदर नु सीकी नहीं आनी चाहिदी तेरी बेगम कहंदी है अल्लाह वाले अजे शला करके आना और टीवी लै करके आ गाने सुनिए फिल्मा सुनिए ड्रामे देखिए तेरा पुत्र कहंदा है अब्बा साडे अंधकार अंदर अहंकार के टीवी आना चाहिदा ना गाने चलने चाहिए तेनू पता है नबी पाक ने मना किया है तू कहना कोई गल नहीं नबी पाक ने ते मना किया है मैं ना लेकर के आवां ते मेरी बेगम नाराज हो जाएगी मेरा बेटा नाराज हो जाएगा तेरी बेटी नाराज हो जाएगी अल्लाह अकबर कमले आओ कदे सोचियां करना अपनी बेगम नु खुश करन दी खातर नबी पाक नु नाराज प्या करना है अपने रिश्तेदार नु खुश करन दी खातर नबी पाक नु गुस्ताखियां प्या करना है कदे सोचिया ते करना शादी ब्याह दे अंदर कई बंदे ना सारे बंदियां दी गल्लां नहीं कर रहे हो कई बंदे भला की करदे ने टोल टमका मारे ने कई की करदे पए कजरियां लै कांदे ने पता हुंदा बंदे नु ए जिहड़ा मैं काम कर रहा है गुनाह वाला काम है नहीं करना चाहता फिर भी की जाना अजी जाके रोने आए ते न कर गाने ना चला शादी ते टोल टमका ना मार शादी ते ना अल्लाह तगो जवाब की कहना है मौलाना अगर टोल टमका ना करा बंग बैंग बैंग ना जलावा इन कंडियां ना नचावा मेरी बराती अंदर मेरा नक कटिया जाएगा मेरा एक एक पुत्र है अज मैं खुशियां करनिया है ओए कमले आ कदे भी सोचिया करना मैं किनू राजी प्या करना ते किनू नाराज प्या कर रहा मैं किनू खुश कर रहा किनू नाराज प्या कर रहा ओए ना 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 सारा जग नाराज हो जाए ना अल्लाह नाराज होवे ना अल्लाह दा रसूल नाराज होवे सारा जग जांदा ते जाए ये दुनिया खुश हो भी नहीं सकती कहो ना सारे बंदियां नूं खुश कर लिए बरादरी दे हर बंदे नूं असीं खुश कर लिए अल्लाह नहीं खुश कर सकदे ये फिर भी किते ना किते कीड़ा काट ही छड़नगे कोई ना कोई बंदा तेरे खिलाफ हो ही जाएगा ओ जांदी इत्थे जाए लेकिन रब ना जाए इत्थे अल्लाह दा रसूल ना जाए अल्लाह की दुआ है जो मैं बयान कीता अल्लाह अमल दी तौफीक अता फरमाए वा आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।